कुछ महीने पहले जब रूस की मिसाइलें धड़ाधड़ यूक्रेन को तबाह कर रही थी, एक दिन अचानक भारत की मिसाइल पाकिस्तान में गिर गई। वो भी कोई छोटी मोटी नहीं, सबसे तेज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइलों में से एक ब्रह्मोस ले जाने में भी सक्षम है। पाकिस्तान की सेना ये जानकर हैरान रह गई कि भारत की महाविनाशक मिसाइल देश में 1-2 किलोमीटर नहीं, पूरे 124 किलोमीटर भीतर घुस आई और उसका पूरा निगरानी तंत्र फेल रहा। हालांकि पाकिस्तानी नेता और सोशल मीडिया पर लोग भारत के खिलाफ आग उगलने लगे। वे दावा करने लगे कि भारत ने हरियाणा के सिरसा से जानबूझकर पाकिस्तान की तरफ मिसाइल दागी और ये एक तरह का टेस्ट था। उस समय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा था कि 9 मार्च को मिसाइल अनजाने में चल गई थी। आज इस घटना पर एक्शन हुआ है। सरकार ने भारतीय वायुसेना के 3 अधिकारियों को इस घटना के लिए जिम्मेदार मानते हुए बर्खास्त कर दिया है। इस एक्शन से पाकिस्तान के उन लोगों को भी जवाब मिल गया है जो अब तक प्रोपेगेंडा फैला रहे थे और दुनिया में भारत की तरफ से एक जिम्मेदार देश होने का संदेश गया है। रक्षा मंत्रालय ने मंगलवार को एयरफोर्स के उन 3 अधिकारियों को बर्खास्त कर दिया जिन्हें 9 मार्च को दुर्घटनावश ब्रह्मोस मिसाइल दागे जाने की घटना की उच्च स्तरीय जांच में जिम्मेदार ठहराया गया था। कोर्ट ऑफ इंक्वायरी में पाया गया कि इन अधिकारियों ने मानक संचालन प्रक्रिया यानी SOP का पालन नहीं किया। केंद्र सरकार ने उनकी सेवाएं तत्काल प्रभाव से समाप्त कर दी है। अधिकारियों को 23 अगस्त को बर्खास्तगी के आदेश दे दिए गए हैं। तब पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर लोग लिख रहे थे कि अगर भारत की ओर से गलती से ब्रह्मोस चल गई तो उसे बीच रास्ते में रोका क्यों नहीं गया। कुछ पाक नेताओं और मीडिया ने भी ऐसे सवाल खड़े किए थे। बाद में भारतीय वायुसेना के सूत्रों ने बताया था कि ब्रह्मोस जैसी टैक्टिकल मिसाइल अगर छूट जाती है तो उसे बीच में रोका नहीं जा सकता। ब्रह्मोस में खुद से नष्ट होने का मैकेनिज्म नहीं है, केवल अग्नि और पृथ्वी बैलिस्टिक मिसाइलों में ये किल स्विच होता है। आपको हमारी खबर कैसी लगी कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं। देश और विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए TV9 डिजिटल।